जाएंगे जो लोग इतने दिनों से दवाइयाँ खा खा के परेशान हैं और ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है ठीक से, उन लोगों के लिए क्या मैसेज देंगे आप? हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये सर अभी हमारे पास में आए हुए थे और बैक पेन का केस लेकर के आए हैं। उन्नाव से आए हुए हैं अभी हमारे पास। कैसे आए हमारे पास? भैया लेकर के आए, ठीक है। और ये काफ़ी ट्रीटमेंट वगैरह करा करके आए हैं, मेडिसिन वगैरह भी खाई इन्होंने। नीरो का ट्रीटमेंट चल रहा था इनका। हम किसी डॉक्टर का नाम नहीं लेते हैं, इसलिए नाम नहीं लेंगे। एमआरआई है, एमआरआई रिपोर्ट है इनकी, और ये एमआरआई हुई थी इनकी दिसंबर 2020 में। और इसमें डिस्क बल्ज है L4 L5 में, L5 S1 में, और नर्व कंप्रेशन है। और अभी इनका असेसमेंट करेंगे, उसके बाद में इनका ट्रीटमेंट करेंगे, और उसके बाद में इनका फीडबैक हम रिकॉर्ड करेंगे। कई जगह से बहुत कुछ ट्रीटमेंट लेकर के आए हैं अभी हमारे पास में। अभी आपको क्या क्या तकलीफ है, वो तकलीफ हमको बताइए, क्या तकलीफ हो रही है? हमारे जांघों में बहुत जकड़नपन है। कब से है ये हो गया 1 साल के ऊपर हो गया। पहले हल्का दर्द यहाँ होता था जोड़ में, जी जी। फिर उसके बाद दवा की पुर्ती खाते फिर कोई लाभ नहीं रहा। हर जगह डॉक्टर मैंने दिखाया है। 1 साल में मतलब हर जगह दिखाया डॉक्टर, मतलब कोई दवा आसान मिला, बस उसके बाद हम कोई असर नहीं मिला। अच्छा, ठीक है। अभी उनको उठने बैठने में लैट्रिन करने में दिक्कत होती है, चल नहीं पाते, हम पाँव उठा के ऊंचाई में धर नहीं पाते। इनकी वॉकिंग में काफ़ी प्रॉब्लम है, थोड़ा आप उठ करके चल के हमको दिखाइए। हमको ये दिक्कत होती है, ये इज नॉट एबल टू वॉक प्रॉपर्ली। राइट लेग में शॉर्टनिंग हो रखी है, ये वाला पैर ऊपर रहेगा। इधर लेटेंगे, इधर सर, इधर पैर, और आगे, और आगे, और आगे, और आगे, और आगे, ये कमर आगे, बस ठीक। इस हाथ को ऐसे रखना है। हाँ, आपको कुछ भी नहीं करना है, एकदम बॉडी को लूज छोड़ना है, ठीक है। रिलैक्स रखना है, एकदम ढीला छोड़िए इसको। हाँ, आपको नहीं करना है कुछ, ढीला छोड़िए। ये ऐसे करिए और अंदर, बस थोड़ा सा आगे आइए, कमर आगे खसकाइए, और आगे खसकाइए, और आगे खसकाइए, और आगे खसकाइए। हाँ, ये वाला पैर मोड़ेंगे। रिलैक्स लेटेंगे, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं करना है। राकेश जी, एकदम बॉडी को लूज छोड़ना है। लूज छोड़िए, कमर को एकदम ढीला छोड़िए। हाँ, ढीला छोड़िए, ढीला ढीला ढीला, बस। रिलैक्स रखेंगे, रिलैक्स और रिलैक्स। ढीला छोड़िए, ढीला ढीला, बस बस, परफेक्ट। इधर सर, इधर पैर, बहुत ज़्यादा है। पेट के बल लेट जाइए, आराम से लेटिए। दोनों पीछे करिए, गर्दन एक तरफ। हाँ, रिलैक्स लेटेंगे, एकदम रिलैक्स। हाँ, लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड। लंबी सांस पूरा छोड़िए, लंबी सांस पूरा छोड़िए, लंबी सांस पूरा छोड़िए, एक लंबी सांस पूरा छोड़िए, लंबी सांस पूरा छोड़िए। यही दर्द, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, यही दर्द। छोड़ दिए, छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए। इधर सर, इधर पैर, पीठ के बल। अभी ये राइट लेग में शॉर्टनिंग हो रखी है, इसका मैनेजमेंट कर रहे हैं। ढीला छोड़िएगा, रिलैक्स, बस बस। डॉक्टर साहब, बहुत दर्द हो गया। दर्द हो गया, ये देखिए बराबर हो गया। दर्द तो हो गया, बराबर हो गया। रिलैक्स, ये तो यही आराम से चल के आइए बाहर।
हमने इनका ट्रीटमेंट किया है जिसमें कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट भी किया है और कपिंग थेरेपी करी है। हम तो मेडिसिन यूज़ नहीं करते, कोई स्टेरॉइड यूज़ नहीं करते, नेचुरल तरीके से काम करते हैं। और सिंगल डे अभी हमने ट्रीटमेंट किया, सिंगल डे सिंगल विजिट। हमारे लिए काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है कि आदमी इतनी दूर से आता है और उसके पास में टाइम कम है, काफ़ी समय कम है, तो काफ़ी एडवांस चीज़ें हैं जो हम अभी ट्रीटमेंट करते हैं। पोस्ट ट्रीटमेंट उनका अभी हम वॉकिंग करके दिखाएंगे और उनका फीडबैक लेंगे, थोड़ा चल के दिखाएंगे अभी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वॉकिंग बहुत अच्छी हो गई। आगे घूम करके आपकी स्पीड तो काफी बढ़ गई। पहले तो एकदम चल नहीं पाते थे। तो थोड़ा हमको बैठिए, दर्द महसूस हो रहा है। बाकी चलने फिरने में कैसा लग रहा है? दर्द चलने में हमको आराम मिला है। आराम मिल गया? कितना परसेंट बेटर लग रहा है? कम से कम मान लो 40-50%। 40-50% बेटर है। बिना मेडिसिन के 1.5 साल से प्रॉब्लम में थे और मूवमेंट आप देखिए, मूवमेंट में कितना अंतर आ गया। ये उठ करके चल नहीं पा रहे थे, बड़ी मुश्किल से हमारे यहाँ अंदर घुसे थे। आपको खुद ही याद होगा, आप अभी आए थे, वीडियो भी हमने बनाए और अभी वॉकिंग इनकी काफ़ी अच्छी हो गई। थोड़ा सा पेन वहाँ पे बता रहे हैं आपकी, हल्का पेन हो रहा है। अच्छा, कहाँ पे पेन हो रहा है? ये दर्द यहाँ पे थोड़ा दर्द हो रहा है। अभी हमने कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट किया है, थोड़ा सा पुल किया है, वो खींचा था ना, उसकी वजह से थोड़ा पेन हो रहा है। अभी हॉट पैक लगाएंगे वो ठीक हो जाएगा, उसके घबराइए नहीं। हम कोई पेन किलर देते नहीं है कि आपको इंजेक्शन हमने दिया या कोई पेन की दवाई दी, थोड़ा सा मैनिपुलेशन में होता है। तो बहुत बढ़िया, काफ़ी अच्छा है। ऐसा लगा शरीर एकदम हल्की हो गई। ये जोर से बताइए लोगों को। ऐसा महसूस हो रहा है कि शरीर जरा हल्का हो गया। अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया। बाकी लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो लोग इतने दिनों से दवाइयाँ खा खा के परेशान हैं और ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है ठीक से, उन लोगों के लिए क्या मैसेज देंगे हम? मैसेज देंगे, हम यहाँ पे लाएंगे सबको। अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। आपकी एक परमिशन चाहिए, क्या वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? बिल्कुल दिखा सकते हैं। ठीक है, जो लोग व्यूअर्स हैं उनको ये बताना चाहते हैं कि स्पाइन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, जिसमें साइटिका की प्रॉब्लम है, डिस्क बल्ज है, हर्निएशन है, लिस्थेसिस का भी हम मैनेजमेंट करते हैं। इस वीडियो में हमारा आपको फ़ोन नंबर मिलेगा, आप चाहें तो ऑनलाइन हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और यहाँ आकर के दिखा सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच।